Sorry guys, am I audible now? Yes, sir. Perfect. In that case, let's get started with the class. Yeah. Sorry, someone has a question. Perfect. Cool. So yesterday we were looking at what? Remind me what we were looking at yesterday. We were looking at, if I'm not wrong, May 24, right? Sir, November November 2023. 23. Okay, now we're looking at November 23. Give me a moment here. Just a moment. We're looking at November 23. Let me open the question paper. Perfect. So I think we're done till what part? Is my screen visible to you all? Our screen? Yes, sir. Yes. It's visible. Yeah, so we've done this second question here, right, which is on the lines of a linear model. So they've given you a set of data, dependent on the data, they had asked to make a new data set as well. And that was the main crux of it, that we had to compare two linear models based on adjusted R square, right? So that was question number two yesterday. So we'll continue from there. Any doubts that we have from yesterday's class? We completed one paper. The paper A that we were doing, we aim to complete this paper today. We'll keep it short. Yeah. So tell me, any questions till now? Up until here? Yeah. No doubts? Cool. In that case, let's get started. Yeah. So question number three is what? Let's look at question three. An analyst fitted various models on data containing claims information of 20 policies and shared the output to conduct analysis. Output one is GLM of call. So the output has been given, right? GLM of claim swiggle one, family poison, line equals log. So they've used a poison with a log function. They have fitted a null model, right? They have a data Q3. They have a single intercept, so there's nothing else. They've given you the null deviance, residual deviance, and the AIC. Write the equation of the fitted model using output one as above, and specify which distribution is used to model the response variable. So, two things. ठीक है? एक आपको linear predictor लिखना है, ना? कि linear predictor कैसा दिख रहा है, right? दूसरा क्या लिखना है? Linear predictor अगर आपको समझ में आ गया, response variable क्या है? Response variable जो है उसका distribution क्या है? बताओ यहाँ पे response variable कौन सा distribution follow करता है? Tell me guys, what does your response variable follow here? Quite simple. आपको बस output देख के समझ में आ जाएगा. बताइए. Tell me guys. देखो ये देखो GLM of formula equals claim swiggle one. Family क्या लिखा हुआ है? What is the family of your response? देखो family equals poison है ना? Poison. है ना? So your response variable follows poison. Response variable follows poison, ठीक है? दूसरा पार्ट जो है उसको हम थोड़ा ब्रेक करके करेंगे, ठीक है? क्या क्या ब्रेक करेंगे? देखो अब सबसे पहले तो अपने सोचो यहाँ पे ईटा क्या है. ईटा इज इक्वल्स क्या है बताओ? अगर केवल इंटरसेप्ट नल मॉडल है तो आपका लीनियर प्रिडिक्टर कैसा दिखेगा? बताइए बताओ. बताओ ईटा इक्वल्स अल्फा दिखेगा ना? यस और नो? Tell me guys, है ना? और यहाँ पे अगर आप आउटपुट देखो, इस क्वेश्चन में जो आउटपुट उन्होंने कहा है वहां पे कोएफिशिएंट्स करके एक टेबल बनाई गई है ना? उस टेबल में आप लोग कोई मुझे देख के बता सकते हो क्या इस अल्फा की वैल्यू क्या दी गई है? Tell me, have a look at that output. I'll wait for you all. Have a look at that output and tell me that what is the value of our alpha here. ईटा इक्वल्स अल्फा सबको क्लियर है ना? वो बता दो. अगर वो क्लियर है तो अब मुझे ये बताओ कि अल्फा की वैल्यू क्या दी गई. व्हाट इज एस्टिमेटेड वैल्यू ऑफ अल्फा हियर? टेल मी गाइस, क्या कंफ्यूजन हो रहा है बताओ मुझे. देखो ये Please tell how you did eta is equal to alpha. अच्छा एक बात बताओ, जब आप null model fit कर रहे हो, देखो यहाँ पे formula क्या है? Claim swiggle one है ना? Yes sir. है ना? तो क्या होता है? केवल intercept term होता है.
है ना, कुछ भी बीटा एक्स कुछ भी नहीं है, तो बस अल्फा है, बीटा इक्वल्स अल्फा, राइट, नल मॉडल वाला, हाँ कि ना, क्लियर है? ठीक ओके है, अल्फा की वैल्यू क्या मुझे बताओ, यहाँ पे अल्फा की वैल्यू उन्होंने एस्टिमेट की है, व्हाट इज दैट? नो राकेश, दिस इफ यू रिसेंटली एनरोल फॉर CS1, दिस क्लास इज नॉट फॉर यू, सो दिस क्लास इज पर्टिकुलरली फॉर पीपल हु हैव टेकन दिस फॉर द नवंबर 23 अटेम्प्ट, नवंबर 24 अटेम्प्ट फॉर आईआई and have completed the syllabus, watched almost all the videos. So we are going through all the papers, all the past papers of IIM. Okay, cool. Huh. But now, what is the value of alpha here? Look at the output. Output mein dekho, yaad hai, alpha, beta, beta 1, beta 2, sab ki values aati thi. So what is the value here? Tell me. देखो यहाँ पे अच्छे से देखो, यहाँ पे हमारे आउटपुट में देखो, यहाँ पे है ना, इस एस्टिमेट ऑफ इंटरसेप्ट क्या है, 0.5306 है ना, तो अल्फा इक्वल्स व्हाट बताओ, अल्फा इक्वल्स 0.5306, ऐसे ही तो आती है वैल्यूज आर में, राइट, सो वैल्यू ऑफ अल्फा इज 0.5306, ठीक है. और अब ये देखो, इन्होंने जो लिंक फंक्शन यूज किया, ये क्या, लॉग फंक्शन, इसका मतलब जी ऑफ म्यू इज इक्वल टू ईटा, राइट, इसका मतलब जी ऑफ म्यू इज इक्वल टू व्हाट, ईटा इक्वल्स अल्फा 0.5306, राइट, इसका मतलब लॉग ऑफ, बताओ यहाँ पे क्या लिखूं मैं, टेल मी गाइस, ये चीजें हमने की है पहले, आई वॉन्ट यू ऑल टू टेल मी यहाँ पे क्या होगा, आप अपने कैसे वाई की वैल्यू निकालते हैं, जी कॉमा म्यू log of c comma mu, कैसे, देखो what is, what does the link function do, अच्छा यहाँ ये हटा देते हैं सबसे पहले, what does the link function do, glm का एक बार नोटबुक खोलो और लिंक फंक्शन देखो, g of mu equals क्या लिखा हुआ है बताओ मुझे, बताओ अच्छे से, लेट्स स्टार्ट फ्रॉम द बिगनिंग, एक बार एक बार अपना थ्योरी के नोटबुक्स खोलो और देखो क्या लिखा हुआ है वहां पे, जी ऑफ म्यू के बारे में क्या लिखा है हमने, जस्ट टेल मी दैट, दैट इट इज इक्वल टू ईटा, जी ऑफ म्यू इक्वल्स ईटा, ये लिखा हुआ है ना, उसमें कोई दिक्कत नहीं है ना, तो जी ऑफ म्यू इज द लिंक फंक्शन, क्यों कहते हैं उसको लिंक फंक्शन, बिकॉज इट इज योर लिंक बिटवीन द मीन ऑफ योर व्हाट डू कॉल मीन ऑफ वाई एंड द लीनियर प्रिडिक्टर, राइट, और यहाँ पे लीनियर प्रिडिक्टर क्या है, अल्फा, करेक्ट, यस, जिसका आपको एस्टिमेट भी दे दिया गया है, यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं होगी, नहीं चाहिए, ठीक है, तो हमने क्या लिखा था यहाँ पे, हमने क्या लिखा था कि जी ऑफ म्यू इज इक्वल टू ईटा इज इक्वल टू 0.5306, यस और नो, है ना, यस सर, अच्छा, अब अगर लॉग फंक्शन यूज हो रहा है तो क्या हुआ, अगर जी ऑफ म्यू इज वॉट एक्सपेक्ट, जी ऑफ म्यू इज वॉट बताओ, अब यहाँ पे जी ऑफ म्यू क्या होगा, अगर लिंक फंक्शन लॉग फंक्शन है, सो व्हाट इज योर से जी ऑफ म्यू, टेल मी, बताइए, देखो हमने देखा था ना, अगर लॉग है तो जी ऑफ म्यू इक्वल्स लॉग म्यू, है ना, एज सिंपल एज दैट, तो log mu is equal to 0.5306, यही आपका आंसर और कुछ नहीं है, तो आपको यहाँ पे एक ये देना है कि रिस्पॉन्स वेरिएबल फॉलोज पॉइजन डिस्ट्रीब्यूशन, ओके, और दूसरा है कि log of mu is equal to 0.5306, ओके, सो आई हैव गिवन यू द फॉर्म ऑफ द मॉडल, मतलब मॉडल का इक्वेशन लिखना वाला, वाई इक्वल समथिंग लिखना ना, तो यहाँ पे वाई इक्वल्स ई टू डी पार वो भी लिख सकते हो या सिंपली ऐसे भी छोड़ सकते हो, ठीक है, नेक्स्ट क्या है, यूजिंग आउटपुट वन show that the sample mean of the response variable is 1.7 when rounded to one decimal places. Achha. Ab aapko, yahan pe dekho simple hai. Ab aapko dikhana hai, kya dikhana hai? Mean of response variable. Mean of response variable kya hota hai? Mu. Hai na? Sample mean. Ab aapko log of mu pata hai. To aap mu kaise nikaloge? Batao. E to d power. Wo karke nikaloge na?
तो मैं ई एक्स पी ऑफ 0.5306 कर दूंगा, और इन्होंने कहा राउंड टू वन डेसिमल प्लेसेस, तो मैं राउंड फंक्शन यूज करके इसको राउंड ऑफ भी कर दूंगा। देखो 1.7 आ रहा है, जो इन्होंने निकालने के लिए आपको दिखाने के लिए कहा भी। ओके दैट इज द वे। कूल, यहाँ पे आप e टू डी पावर 0.5306 ऐसे करके भी दिखा सकते हो, दिस इज अ बेटर रिप्रेजेंटेशन। कूल, ये हो गया पार्ट टू तक। पार्ट थ्री पे क्या है, यहाँ तक कोई भी दिक्कत नहीं है ना? देख लो, थोड़ा सा डिफरेंट टाइप ऑफ क्वेश्चन है, यहाँ पे आपको आउटपुट दे रखा है तो थोड़ा कंफ्यूज होने के चांसेस है, बट नहीं होना क्योंकि अपने बेसिक्स स्ट्रांग है ना। यहाँ तक किसी का कोई भी दिक्कत बताइए? चलो यहाँ तक क्लियर है, तो नेक्स्ट पार्ट देखते हैं आप। यहाँ पे उन्होंने आउटपुट टू दिया, कोई बता सकता है कि यहाँ पे इन्होंने क्या डिफरेंट है फ्रॉम आउटपुट वन? वॉट इज डिफरेंट फ्रॉम आउटपुट वन हियर, टेल मी। सर हियर देयर आर टू पैरामीटर्स। यहाँ पे एक तो नल मॉडल है ही नहीं, यहाँ पे दो यस पैरामीटर्स है, एक जेंडर जो वापस क्या है, एक फैक्टर है एम और एफ, ठीक है, हेल्थ है, जहां तक है लिख के लग रहा होगा नॉन डायबिटिक और डायबिटिक दो होने चाहिए, है ना। तीनों पैरामीटर सिग्निफिकेंट दिख रहे हैं क्योंकि प्रोबेबिलिटी ग्रेटर देन मॉड जेड इज ऑलमोस्ट जीरो फॉर ऑल थ्री ऑफ देम, राइट। एस्टिमेट सबका हमें मिल गया, एक का 1.1394, दूसरे का भी 1.1394, तीसरे का -1.4271, ठीक है। तो ये अपने पास इन्फॉर्मेशन है, फैमिली अभी भी पॉइजन है, लिंक अभी भी लॉग है, ठीक है। सो दीज आर सम बेसिक इन्फॉर्मेशन दैट वी हैव, राइट। अब क्या कह रहे हैं ये देखो, एंड AIC, अगर आप एक और चीज नोटिस करो, AIC 71 से 59 आ गया। ओके, सो दीज आर द मेन थिंग्स दैट वी हैव सीन हियर। नाउ व्हाट आर दे सेइंग इन पार्ट 3, राइट द इक्वेशन ऑफ द फिटेड मॉडल यूजिंग मॉडल आउटपुट 2, वापस वही y इक्वल समथिंग करना। सॉरी, समवन ट्राइंग टू से एनीथिंग, टेल मी। कूल, वापस वही करना है, y इक्वल समथिंग करना है। तो अपने पहले क्या करेंगे, ईटा लिख लेंगे, ईटा लिखने से अपना काम ईजी हो जाएगा, राइट। चलो ईटा फिगर आउट करो, देखो एक जेंडर का है, एक अपना उसका है, क्या बोलते हैं, हेल्थ का, तो बताओ कैसे करोगे इसको। टेल मी, अब अपने को ये डिफाइन करना है, पहले ईटा देखो, ईटा में देखो क्या क्या पैरामीटर्स है, एक जेंडर एम भी है, एक जेंडर एफ भी है ना, और एक हेल्थ नॉन डायबिटिक बोल के कुछ है, क्या लग रहा है? देखो एक चीज यहाँ पे अजीब है जो यूजुअली हम नहीं देखते हैं, एंड दैट इज दैट देयर इज नो इंटरसेप्ट टर्म हियर, है ना। यूजुअली क्या होता है, इंटरसेप्ट टर्म होता है ना, यहाँ पे इंटरसेप्ट नहीं है क्योंकि उन्होंने अपने फॉर्मूला में लास्ट में -1 कर दिया, है ना। तो देयर इज नो इंटरसेप्ट टर्म, ठीक है, एक चीज जो अपने को समझनी है, ठीक है। अब देखो यहाँ पे अपने पास तीन पैरामीटर दे दिए गए हैं, तीनों की वैल्यूज एस्टिमेट करके दे दी गई है, तो वो यूज करेंगे और इसको लिखेंगे कैसे, एक्सप्रेस कैसे करेंगे ये देखो। तो मैं पहले वाला पैरामीटर जो आया 1.1394, देखो ये यहाँ पे लिखा हुआ है जेंडर एफ में एस्टिमेट कॉलम है, वो किसका है, जेंडर एफ का, तो मैं डैट इंटू जेंडर एफ कर दूंगा, ठीक है। प्लस वापस 1.394 है, 1394 है, इंटू जेंडर एम हो जाएगा, है ना, ठीक है। प्लस हेल्थ नॉन डायबिटिक का एक फैक्टर है, वो क्या है, माइनस है, सॉरी -1.14271, राइट, यही है ना, 1.4271 है, सॉरी 1.4271 इंटू हेल्थ नॉन डायबिटिक, ठीक है। अब देखो इसको कैसे लिखने हैं यहाँ पे, ठीक है। एक तो पहले ये हो गया ईटा, अब अपने को क्या एक चीज पता है, लॉग ऑफ वाई इज इक्वल टू ईटा, राइट। सो मैं लॉग ऑफ वाई इज इक्वल टू दिस एंटायर थिंग लिख दूंगा, करेक्ट, ये दो चीज आ गया। अब मुझे ये डिफाइन करना पड़ेगा कि जेंडर एफ, जेंडर एम और हेल्थ नॉन डायबिटिक क्या है, है ना, क्योंकि ये डायरेक्ट वेरिएबल्स तो है नहीं जिनके न्यूमेरिकल वैल्यू लिए जा सकते हैं, व्हाट इज इट, कैटेगोरिकल वेरिएबल्स है ना, या फैक्टर्स जिसे हम कहते हैं। तो उसको कैसे डिफाइन करते हैं, कैसे होता है, जेंडर एफ का क्या डेफिनेशन है, देखो जेंडर एफ टेक्स वैल्यू 1 इफ जेंडर इक्वल्स एफ, राइट, एल्स 0। सिमिलरली एम के लिए क्या होगा, सेम चीज, अगर इफ जेंडर इक्वल्स एम देन 1 एल्स 0, ठीक है। और हेल्थ के लिए क्या होगा, हेल्थ नॉन डायबिटिक क्या होगा, हेल्थ नॉन डायबिटिक विल टेक अगेन 1 इफ हेल्थ इक्वल्स डायबिटिक, राइट,
हेल्थ इक्वल्स सॉरी नॉन डायबिटिक है ना, ये नॉन डायबिटिक में आया है, एल्स जीरो। ठीक है, तो ऐसे हम डिफाइन करेंगे अपने पैरामीटर्स को कि सबका मतलब क्या है। टेल मी इज इट क्लियर गाइस, इसमें किसी को कोई भी दिक्कत? देखो ये मॉडल हमने कैसे डिफाइन किया, 4 मार्क का है। हम यूजुअली इतने मॉडल लिखने वाले मार्क्स में इतने मार्क्स नहीं देखते हैं, है ना? तो अगर ये 4 मार्क का है, इसका मतलब इसमें अच्छे से एक्सप्लेन करके लिखना है। तो हमने एक एक चीज को एक्सप्लेन किया है यहाँ पे, राइट? पता नहीं चला शुरू इस क्वेश्चन में ही आप देखोगे शुरू से अभी तक कम से कम 10 मार्क आपके केवल क्या कहोगे आप, मतलब थ्योरेटिकल कमेंट्स पे आ चुके हैं, जो आपका थ्योरी नॉलेज डायरेक्ट टेस्ट कर रहा है ना, विद द हेल्प ऑफ आर आउटपुट रीडिंग। तो बताओ उसमें अभी तक कोई भी दिक्कत है? एनी क्वेश्चंस? कोई भी दिक्कत है तो बताओ। चलो, इफ देयर आर नो इश्यूज, लेट्स लुक एट द नेक्स्ट पार्ट। द नेक्स्ट पार्ट इज अबाउट व्हाट? आउटपुट टू डजंट हैव एन इंटरसेप्ट एज अ कोएफिशिएंट अनलाइक आउटपुट वन। तो यहाँ पे इंटरसेप्ट नहीं है, वही वो बात कह रहे हैं। प्लीज प्रोवाइड फॉर द रीजन फॉर द सेम बाय कंपेयरिंग GLMR फॉर्मूलास। आप लोग ये देखो, आई विल गिव यू 1 मिनट और सो, हैव अ लुक एट दैट दोनों का GLM का जो इनपुट फंक्शन है एंड टेल मी व्हाई एक में इंटरसेप्ट है और दूसरे में नहीं है, बताइए। कुछ ज्यादा डिफिकल्ट नहीं है, थोड़ा सा अगर अच्छे से मतलब केयरफुली देखोगे समझ में आ जाएगा। बताओ Tell me any ideas, guys. Look at the first line of both the outputs. जहाँ पे वो इनपुट फंक्शन है GLM वाला फंक्शन, फॉर्मूला वाले आर्गुमेंट पे फोकस करो और बताओ क्या डिफरेंट है। I think they have subtracted minus one. Exactly. वो जो माइनस वन डाला है उन्होंने दूसरे वाले में, बाय डिफॉल्ट आर क्या करेगा, हमेशा इंटरसेप्ट टर्म देगा, बट अगर आप माइनस वन हटा दो, माइनस वन कर दोगे तो वो इंटरसेप्ट वाले टर्म को हटा देगा। ठीक है, वही इसका आंसर भी है। ओके, पार्ट फाइव क्या है? पार्ट फाइव इज अबाउट कंपेयरिंग द टू मॉडल्स, कंपेयर आउटपुट वन एंड टू एंड सजेस्ट विच इज बेटर। देखो जो आपको आउटपुट अभी तक दिया उसको कंपेयर करके कुछ बता सकते हो कि क्या डिफरेंट है जिससे एक मॉडल दूसरे से बेटर है, बताओ कुछ है क्या ऐसा जो आप मॉडल आउटपुट को देख के बता सकते हो, बताइए। अच्छा तो बताओ सर, कैन यू रिपीट व्हाट यू आर आस्किंग? आई एम आस्किंग कि देखो यहाँ पे इन्होंने क्या पूछा है, यहाँ पे पूछा है कि व्हाट इज डिफरेंट बिटवीन द टू आउटपुट्स, राइट? कि विच मॉडल इज बेटर, पार्ट फाइव में विच आउटपुट इज बेटर, बताओ आप लोग मुझे। इट्स क्वाइट सिंपल, दोनों आउटपुट आपको दिए गए हैं ना, तो क्वेश्चन को देख, AIC मोर, विच हैज AIC लोअर, ठीक है, लोअर द AIC द बेटर द AIC, हमेशा याद रखना है। यस, लोअर, ठीक है। तो यहाँ पे किसका बेटर है, मॉडल वन की मॉडल टू, बताओ क्विकली देख के बताओ किसका AIC लोअर है, मॉडल टू। सो मॉडल टू दोनों का AIC लिखोगे, देखो ऐसे क्वेश्चंस में क्या करते हैं, अपने मॉडल वन का AIC दिस, मॉडल टू का AIC दिस, हैज मॉडल टू हैज अ लोअर AIC, हेंस इट इज अ बेटर मॉडल। ठीक है, दैट इज द वे यू विल राइट योर आंसर्स इन एग्जाम टू गेट फुल मार्क्स, हमेशा याद रखना ये। ओके, यहाँ तक किसी को कोई भी दिक्कत, बताओ? ऑल गुड, एनी क्वेश्चंस? चलो, इफ देयर नो क्वेश्चंस, कूल, लेट्स लुक एट द नेक्स्ट पार्ट देन। अब नेक्स्ट पार्ट पे क्या पूछ रहे हैं, एक मिनट रुको, आई थिंक माई स्क्रीन इज ब्लिपिंग, गिव मी अ सेकेंड। या पार्ट सिक्स में क्या कह रहे हैं, कमेंट कंप्यूट अ लॉग लाइक्लीहुड ऑफ मॉडल गिवन इन आउटपुट टू। तो अब आउटपुट टू में जो भी इंफॉर्मेशन है उसके बेसिस पे आप वो कह रहे हैं कि लॉग लाइक्लीहुड निकालो। देखो एक मैं आपको हिंट दे देता हूँ कि यहाँ पे रेसिडुअल डिवियंस दिया गया है, AIC दिया गया है, नंबर ऑफ पैरामीटर्स दिए गए हैं। अब ये तीन चार में से कुछ सिलेक्टेड इंफॉर्मेशन यूज करके आप लॉग लाइक्लीहुड निकाल सकते हो,
वन बिग हिंट इज, हमने कल या परसों थ्योरी क्लास में भी इस सेम चीज की थी कि वी हैड वहां पे शायद लॉग लाइक्लीहुड था, हम कुछ और निकाल रहे थे, यहाँ पे आपको कुछ दिया है, आपको लॉग लाइक्लीहुड निकालना है। अच्छे से बताओ मुझे, सबका फॉर्मूला याद कर लो, चाहे रेसिडुअल डिवियंस हो, AIC हो, फिर आपको याद आ जाएगा कि क्या अवेलेबल है आपके पास और आप कैसे लॉग लाइक्लीहुड निकाल सकते हो। टेक 30 सेकेंड्स टू थिंक अबाउट इट, बताओ कुछ समझ में आ रहा है तो। टेल मी, एनी आइडियाज गाइस? बताओ। सर यूजिंग AIC यस, AIC का क्या फॉर्मूला होता है बताओ। सर -2 LC +2 इंटू पैरामीटर्स। एग्जैक्टली, तो आपको सारा इंफॉर्मेशन दिया गया ना यहाँ पे। अब देखो अब कैसे करेंगे ये सॉल्व, पार्ट 6 है ये ना, 4 और 5 हमने वर्बली कर लिए। तो AIC इज इक्वल टू, आपने क्या क्या, -2 इंटू लॉग लाइक्लीहुड प्लस 2 इंटू नंबर ऑफ पैराम्स, है ना, यही है। अब AIC आपको पता है ना, AIC क्या है यहाँ पे, मॉडल टू का AIC 59.403 59.403। चलो मैं AIC को ऐसे स्टोर कर लेता हूँ, 59.403, ठीक है। ये फॉर्मूला हमने लिख लिया, और लॉग लाइक्लीहुड क्या है अपने को निकालना है, नंबर ऑफ पैराम्स कैसे, या तो आप और नंबर ऑफ पैराम्स क्या बताओ, क्या हमें दिए गए हैं आउटपुट में नंबर ऑफ पैराम्स की हम निकाल सकते हैं, दोनों में से एक चीज करना होगा। नंबर ऑफ पैराम्स कितने हैं देखो, आउटपुट में दिया गया ना, देखो कोएफिशिएंट्स में जितने रो उतने नंबर ऑफ पैरामीटर्स, है ना, तो कोएफिशिएंट में 3 रो, तो इसका मतलब 3 पैरामीटर, है ना, बात बताओ यस और नो। यस, तो यस सर। पैराम्स इक्वल्स 3। अब देखो AIC के लिए क्या करना पड़ेगा, ट्वाइस इंटू नंबर ऑफ पैरामीटर्स माइनस AIC करोगे, डिवाइड बाय 2 करोगे, तो अपने को अपना लॉग लाइक्लीहुड मिल जाएगा, है ना। तो नंबर ऑफ पैराम्स माइनस क्या आएगा, देखो क्या होगा, माइनस AIC/2 हो जाएगा, करेक्ट, ये RHS में आएगा, LC LHS में जाएगा, तो अपना माइनस AIC/2 आंसर हो जाएगा, AIC 1/2 -26.7015 आ जाएगा। देखो एक और, इसको अगर मुझे एक और स्टेप दिखाना हो तो क्या होगा, 2 इंटू नंबर ऑफ पैराम्स इज इक्वल टू AIC+2 LC, सॉरी अपने को क्या निकालना है यहाँ पे, पैराम्स निकालना है या AIC निकालना है, कंफ्यूज, LC, हाँ LC इक्वल्स क्या होगा, LC इक्वल्स 2 नंबर ऑफ पैरामीटर्स, राइट, इसको 2 इंटू LC लिख देता हूँ मैं, 2 इंटू LC 2 नंबर ऑफ पैरामीटर्स माइनस AIC, ठीक है, फिर दोनों साइड डिवाइड बाय 2 एंड वी गेट दिस इक्वेशन जो लाइन 30 में हमने यूज किया। ओके, दैट्स पार्ट 6। पार्ट 7 में क्या है, पार्ट 7 में दे हैव सेंट क्लेम फॉलोज पॉइजन डिस्ट्रीब्यूशन, तो वाई फॉलो पॉइजन डिस्ट्रीब्यूशन करता है जो हमने अज्यूम भी किया है ना, फैमिली को पॉइजन है। टेस्ट फॉर द पैरामीटर टू बी इक्वल टू 1.5 एट 1% लेवल ऑफ सिग्निफिकेंस, कोई इस क्वेश्चन का मतलब समझा सकता है मुझे कि यहाँ पे क्या टेस्ट करने को कह रहे हैं, बताओ, एनी आइडियाज, टेल मी, ये क्या यहाँ पे इन लोगों ने कहा है, एनी आइडियाज, आराम से सोचो, 2 मिनट सोचो और बताओ यहाँ पे क्या है। देखो यहाँ पे क्या कह रहा है कि क्लेम जो है वो फॉलो करता है पॉइजन डिस्ट्रीब्यूशन, है ना, और साथ में आपको ये भी कहा गया है कि टेस्ट फॉर द पैरामीटर टू बी इक्वल टू 1.5, राइट। अब एक बात बताओ, हम जब टेस्ट करते हैं ये कैसा टेस्ट लग रहा है, पॉइजन का हाइपोथेसिस टेस्ट का टाइप का लग रहा है,
है ना, आपको बेसिकली ये पूछ रहा है वेदर म्यू फॉलोज म्यू इज 1.5 और नॉट। समझ में आ रहा है? यहाँ पे आपको ये टेस्ट करने को कह रहा है कि आपने म्यू की वैल्यू तो निकाल ली। यहाँ पे देखो, यहाँ पे वैल्यू निकाली ना हमने 1.7। अब ये टेस्ट करने को कह रहे हैं कि अगर मैं यही टेस्ट करूं कि वेदर इट इज इक्वल टू 1.5 एट 1% लेवल ऑफ सिग्निफिकेंस, विल इट पास और नॉट पास। ठीक है, तो एक तरीके से ये सोच लो कि आपके पास सैंपल वैल्यू है, ठीक है, तो एच नॉट आपके पास है, और एच नॉट क्या है, एच नॉट इज म्यू इज इक्वल टू 1.5 वर्सेस एच वन म्यू नॉट इक्वल टू 0.15। ये समझ में आया कि नल और ऑल्टरनेट हाइपोथेसिस ये है, और आपको म्यू हैट जो आपने है वो ऊपर ऐसे कैलकुलेट किया था, कैसे, ये वाले से, ये वाला जो हमने कैलकुलेट किया था ना, इसमें राउंड नहीं करेंगे, बिना राउंड के यूज करेंगे इसको, ये अपना म्यू हैट है। तो अपने पास तीनों चीज है, ठीक है, एच नॉट, एच वन और म्यू हैट, और आपको नंबर ऑफ इंस्टेंसेस भी दे दिए गए। नंबर ऑफ इंस्टेंसेस कितने हैं, देखो क्वेश्चन के फर्स्ट लाइन में इन्होंने लिख रखा है नंबर ऑफ पॉलिसीज इज 20। तो जो एक याद करो टाइम वो होता था टाइम स्पेस फॉर द नंबर ऑफ इवेंट्स, वो यहाँ पे 20 है ना, क्योंकि नंबर ऑफ पॉलिसीज 20 है। कौन सा एक फंक्शन होता था याद करो, पॉइजन डॉट टेस्ट फंक्शन होता है पॉइजन का टेस्ट परफॉर्म करने के लिए। तो यहाँ पे एक होता है टाइम बेस फॉर द इवेंट, तो ये यहाँ पे हो जाएगा 20। और टोटल नंबर ऑफ इवेंट्स कितने होंगे कोई बता सकता है? यहाँ पे हम क्या देते हैं, म्यू हैट नहीं देते हैं, एक्स में, एक्स में क्या देते हैं टोटल नंबर ऑफ इवेंट्स में बताओ, हमने अच्छे से डिस्कस किया जब हम एक्सरसाइजेस कर रहे थे, बताइए क्या देते हैं, म्यू हैट इनटू टाइम बेस ऑफ इवेंट्स, कि टोटल नंबर ऑफ इवेंट्स कितने हुए अक्रॉस ऑल टाइम पीरियड्स, टोटल नंबर ऑफ इवेंट्स कितने हुए। फॉर एग्जांपल अगर आप सोचो कि जैसे पॉइजन के लिए सबसे कॉमन क्या है, नंबर ऑफ कॉल्स पर आवर, नंबर ऑफ क्लेम रेट पर आवर, है ना, ऐसा होता है। तो अगर मैं सोचूं पर मिनट का, सोचूं 60 मिनट्स है, अगर म्यू टू है तो टोटल नंबर ऑफ कॉल्स कितने आए होंगे बताओ, अगर म्यू टू है विच इज नंबर ऑफ कॉल्स पर मिनट, ठीक है, पॉइजन का, और टोटल 60 मिनट्स है, तो 60 मिनट में टोटल कितने नंबर ऑफ कॉल्स आए होंगे एस्टिमेटेड, बात बताइए। 120 एग्जैक्टली 120। तो यहाँ पे जो म्यू हैट आप देख रहे हो ये वो 120 है, ठीक है, सॉरी म्यू हैट नहीं, ये एक्स वाला जो आर्गुमेंट है वो 120 है, म्यू हैट 2 और एक्स 120, और कैपिटल टी क्या होगा, टाइम बेस क्या होगा बताओ, 20 इस केस में होगा, बट हम जो अभी डिस्कस कर रहे थे उसमें 60 होगा, राइट। तो अपने जब यहाँ पे बनाएंगे पॉइजन डॉट टेस्ट, सॉरी पॉइजन डॉट टेस्ट, उसमें पहला आर्गुमेंट क्या होगा, म्यू हैट इनटू टी टू टाइम वन, राइट, टी का वाला आर्गुमेंट में टाइम वन आ जाएगा, ठीक है, ऑल्टरनेटिव टू साइडेड ही रहेगा क्योंकि उन्होंने कुछ कहा नहीं है लेस देन ग्रेटर देन। दो और आर्गुमेंट यहाँ पे चेंज करने, पहला हाइपोथेसाइज रेट क्या है, कि नल हाइपोथेसिस में क्या रेट है, दैट इज आर इक्वल्स 1.5, और दूसरा कॉन्स्टॉट लेवल उन्होंने कहा है किस लेवल पे परफॉर्म करने, देखो क्वेश्चन में वापस जाते हैं, 1% तो क्या हो जाएगा 0.99, है ना, देखो यहाँ पे बाय डिफॉल्ट 95 है, तो अगर 1% पे टेस्ट करना है तो कॉन्स्टॉट लेवल हो जाएगा 99%, बस यही आपका पॉइजन डॉट टेस्ट का ये। अब देखो यहाँ पे क्या दिक्कत दे रहा है मुझे, यहाँ पे ये तो दिक्कत हो रही है, ये तो सही है, फिर क्या दिक्कत है, x must be finite, non-negative and an integer. अब देखो यहाँ पे ये कह रहा है कि x must be an integer, उसका expectation सही है कि गलत है बताओ, सही है ना, क्योंकि poison तो discrete है, x decimals में कैसे हो सकता है, इसलिए उन्होंने कहा था कि इसको राउंड कॉमा वन कर दो, ठीक है, तो राउंड कॉमा वन करके अगर ये परफॉर्म करेंगे, देखो p वैल्यू आई है 46.39, तो आप इस p वैल्यू को यूज करके अपना कमेंट कर सकते हो कि 46.39 है, ग्रेटर देन 1% है ना, एंड हेंस यू हैव व्हाट, सफिशियंट एविडेंस की और इनसफिशियंट एविडेंस बताओ, टेल मी, टेल मी, टेल मी, सफिशियंट एविडेंस और इनसफिशियंट एविडेंस बताओ सोच के।
क्या दिक्कत आ रही है ये बताने में? इनसफिशियंट एविडेंस। इनसफिशियंट एविडेंस है ना, क्योंकि अपने पास पी वैल्यू इज ग्रेटर देन 1%, हेंस इनसफिशियंट एविडेंस, हेंस इट इज इक्वल टू 1.5, है ना, नॉट इक्वल टू 1.5 हम कंक्लूड नहीं कर पा रहे, दैट इज इट इज इक्वल टू 1.5। ओके, दैट वाज क्वेश्चन 3। क्वेश्चन 4 पे आते हैं। क्वेश्चन 4 इज बेस्ड ऑन ईबीसीडी। क्वेश्चन 3 में किसी को कोई भी दिक्कत है बताओ? कूल, चलो क्वेश्चन 4 में क्या है, द टेबल बिलो शोज द टोटल क्लेम नंबर कैंसिलेशंस पर ईयर एक्साइजे। तो आपको एक्साइजे दे दिया गया है, एक्साइजे होता था, वाईआईजे होता था, ये सब होता था, यहाँ पे आपको एक्साइजे दे दिया गया फॉर फोर ट्रैवल कंपनीज ओवर लास्ट ईयर, मेक इजी गो क्लियर आई है। तो चार रिस्क लेवल्स हो गए और चार ही नंबर ऑफ ईयर्स है, स्मॉल एन कैपिटल एन दोनों 4 है। यूजिंग ईबीसीटी मॉडल 1 कंप्यूट द फॉलोइंग, कॉपी द बिलो कोड टू लोड द डेटा। तो एक मार्क तो फ्री का है, बस अपने को ये जो डेटा यहाँ पे Q4 इक्वल्स मेट्रिक्स करके है ना, वो एज इट इज लोड करना है। चलो कर लेते हैं, यहाँ पे नया खोल लेते हैं, क्वेश्चन 4 पार्ट 1 पार्ट ए, बस ये मैं जो एज इट इज उनका था वो मैं यूज कर रहा हूँ। एक सेकंड पहले थोड़ा सा क्लीन अप कर देते हैं। Q4 इक्वल्स दिस, ठीक है, चलो ये आ गया। नेक्स्ट है एक्सपेक्टेशन ऑफ एम ऑफ थीटा। बताओ एक्सपेक्टेशन ऑफ एम ऑफ थीटा क्या होता था? सर एक्स बार मीन मीन, सबका मीन है ना, आखिर यस ना, सर तो क्या कर सकते हैं, मीन ऑफ मैट्रिक्स कर सकते हो सर है ना, या मीन ऑफ रो मीन्स कर सकते हो, कुछ भी कर सकते हो, जैसे भी निकालना है आप निकाल लो, इट इज बेसिकली मीन ऑफ एवरीथिंग है ना, और उसका यूजुअल नोटेशन होता है एम, है ना, करेक्ट, एम इक्वल्स मीन ऑफ क्यू फोर करोगे तब भी अपना आंसर आ जाएगा, ठीक है, और हमेशा आंसर दिखा देना कि देखो ये अपना आंसर है। ओके, दूसरा चीज क्या पूछ रहे हैं, ये एक्सपेक्टेशन ऑफ स्क्वायर थीटा। एक्सपेक्टेशन ऑफ स्क्वायर थीटा मतलब हर रो का अपने क्या निकालेंगे, वेरियंस निकालेंगे है ना, और फिर उन चारों का, जो हर रो का जो चार वेरियंसेस आएंगे उन चारों का मीन ले लेंगे, ठीक है। अब हर रो का मीन निकालने के लिए तो रो मीन होता है, बट हर रो का वेरियंस निकालने के लिए कोई वार मीन करके नहीं होता है, उसके लिए हमने एक स्पेशल फंक्शन पढ़ा था। बताओ क्या फंक्शन था वो, जिससे हर रो पे हम कोई एक फंक्शन रो वाइज अप्लाई कर सकते हैं, कॉलम वाइज कोई फंक्शन अप्लाई कर सकते हैं, टेल मी, किसी को याद है? याद है तो बताओ। देखो इन सब चीजों के लिए ना अपने को रेगुलरली प्रैक्टिस में रहना है, वी कांट अफोर्ड टू स्टे आउट ऑफ प्रैक्टिस विद दीज थिंग्स, राइट, सो मेक श्योर यू आर प्रैक्टिसिंग दीज थिंग्स रेगुलरली। प्रैक्टिसिंग रेगुलरली मतलब एक बार, मतलब क्या कहते हैं, देखते रहो ये सब चीजें कि मेन जो नए नए फंक्शन मोस्ट एक्सरसाइजेस में वो क्या फंक्शन है। ओके, तो याद करो ये था अप्लाई फंक्शन। अप्लाई फंक्शन बेसिकली क्या करता था, अपने कोई भी मैट्रिक्स में रो वाइज या कॉलम वाइज कोई फंक्शन अप्लाई कर देता है, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं अप्लाई ऑफ Q4, अरे मतलब अपना जो मैट्रिक्स, मार्जिन मतलब रो वाइज या कॉलम वाइज, यहाँ बताओ आप, रो वाइज मतलब 1, कॉलम वाइज मतलब 2, बताओ अपने को रो वाइज एग्जीक्यूट करना है कि कॉलम वाइज, टेल मी गाइस, रो वाइज करना है कि कॉलम वाइज? सर रो वाइज। रो वाइज, और क्या करना है, वार, तो मैं बस वार लिखूंगा। देखो हर रो का अपना अपना वेरिएंस आ गया, बट एस क्या है, इन चारों का मीन है ना, तो मीन ऑफ ऑल दिस इज एस, तो मैंने एस पे स्टोर कर लिया और दिखा दिया कि भैया एस की वैल्यू ये देख, ठीक है। तीसरे में वेरिएंस ऑफ एम ऑफ थीटा। वेरिएंस ऑफ एम ऑफ थीटा मतलब मैं हर रो का मीन निकालूंगा है ना, उसका वेरियंस लूंगा, ये सिंपल है, ठीक है, वेरियंस ऑफ रो मीन्स। बट इसमें एक और एडजस्टमेंट होता था, बताओ क्या होता था, हम इसमें एक एडजस्टमेंट कर देते, याद करो बायस करके हमने कुछ पढ़ा था कि कुछ बायस रिलेटेड होता है इसलिए हमें इसमें से कुछ माइनस करना पड़ता है, बताओ वो क्या एडजस्टमेंट है, याद है किसी को बताइए? याद करो हम उसमें क्या करते थे, फिर माइनस क्या करते थे, एक चीज करते थे, माइनस एक्सपेक्टेशन ऑफ स्क्वायर थीटा डिवाइड बाय एन करते थे ना, बताओ हाँ कि ना,
टेल मी गाइस यस और नो करते थे ना, और वो स्मॉल एन होता था, ठीक है। तो एक बार है ना स्मॉल एन भी निकाल लेते हैं, राइट। ये पार्ट करने के पहले स्मॉल एन निकाल लेते हैं। स्मॉल एन क्या होता है, नंबर ऑफ रोज की नंबर ऑफ कॉलम्स, नंबर ऑफ कॉलम। तो एन कॉल ऑफ क्यू फोर कर यूज करके अपने नंबर ऑफ कॉलम्स निकाल लेंगे। और वी में फिर क्या होगा, अपना वेरियंस ऑफ रो मीन्स पहले, तो वार ऑफ रो मीन्स, ठीक है, क्योंकि हर रो का आप पहले मीन निकालोगे उसका वार निकाल रहे हो। फिर माइनस एक्सपेक्टेशन ऑफ एस स्क्वायर थीटा, तो आप डायरेक्ट एस यूज कर सकते हो, डिवाइडेड बाय स्मॉल एन। ओके, सो दैट गिव्स यू वी इक्वल्स 16843 समथिंग, ठीक है। वेरियंस एम ऑफ थीटा भी निकाल लिया, अब फाइनली जेड निकालना है। बताओ यहाँ पे क्रेडिबिलिटी फैक्टर या जेड जो होता था, क्या फॉर्मूला होता था यहाँ पे? सर नंबर ऑफ कॉलम्स अपॉन नंबर ऑफ कॉलम्स प्लस एक्सपेक्टेशन ऑफ एस स्क्वायर थीटा अपॉन वेरिएंस ऑफ एन थीटा। परफेक्ट, एन बाय एन होल डिवाइडेड बाय एन प्लस एस बाय बी, राइट, यही होता है, ठीक है। तो जेड की भी वैल्यू डिस्प्ले कर दो कि अपनी जेड की वैल्यू ये आई है। अच्छा, ये जेड की वैल्यू देख के क्या लग रहा है कि ये मतलब किसके ज्यादा पास है, मतलब सैंपल के ज्यादा पास है ना, करेक्ट। कि जेड का जो वेटेज है वो ओन रिस्क को मिलता है ना, तो ओन रिस्क का जो यहाँ पे वो है वो अपना हायर है, राइट। चलो अब क्या कह रहे हैं, यूजिंग पार्ट वन कैलकुलेट द एक्सपेक्टेड क्लेम नंबर फॉर गो एंड क्लियर। कैसे होता है, जेड एक्स बार प्लस वन माइनस जेड इंटू एक्सपेक्टेशन ऑफ एम ऑफ थीटा। गो और क्लियर के लिए करना है, मतलब थर्ड एंड फोर्थ के लिए करना है। पहले थर्ड एंड फोर्थ का रो मीन निकाल लो चाहे, है ना, या तो सबके लिए रो मीन्स निकाल लेते हैं, ठीक है। कौन सा पार्ट है, पार्ट थ्री है मेरे ख्याल से, ये पार्ट टू है, नहीं पार्ट टू ही है। तो रो मीन्स ऑफ अगर आप क्यू फोर निकाल लो तो वो चार नंबर आएंगे, ठीक है। अपने को कौन से चाहिए, लास्ट के दोनों चाहिए, है ना, थर्ड एंड फोर्थ चाहिए। तो मैं इंडेक्स आउट कर लूंगा, थ्री इज टू फोर, तो थर्ड एंड फोर्थ आ गए। ये क्या आया, एक्स बार आया, है ना, ये किससे मल्टीप्लाई होगा, जेड, जेड इंटू एक्स बार प्लस वन माइनस जेड इंटू एक्सपेक्टेशन ऑफ एम ऑफ थीटा। एक्सपेक्टेशन ऑफ एम ऑफ थीटा क्या है, एक्सपेक्टेशन ऑफ एम ऑफ थीटा एम ऊपर जो हमने स्टोर किया, तो ये देखो 231 और 455 आर आर एक्सपेक्टेड वंस, क्लियर है, फॉर गो एंड जो भी थर्ड एंड फोर्थ था उनके लिए रिस्पेक्टिवली, आई थिंक गो एंड क्लियर रिस्पेक्टिवली। अच्छा, यहाँ तक क्लियर है किसी को, यहाँ तक कोई भी दिक्कत है तो बताओ। Take a couple of minutes, have a look at what we have done till now and tell me whether you have any doubts still here. Batao. So what was this M? M was X bar, whole X bar. Okay, sir. कोई भी दिक्कत बताओ, एनी क्वेश्चंस? टेक अ कपल ऑफ मिनट्स, हैव अ लुक, देखो अच्छे से देख लो, कोई भी दिक्कत है तो आराम से बताइए। ठीक है, चलो एक सेकंड बस मुझे दे दो, आई जस्ट डू समथिंग इम्पोर्टेंट। कूल, let's have a look at the next part. What additional is information is required to use EBCT model 2? ye aapse kya puchne, aapko EBCT model 1 mein xij chahiye hota hai, aapko de diya gaya tha. model 2 mein agar aapko yahi karna ho to aur kya extra information chahiye batao, apne usko yij bolte the, wo yij kya hota tha, aggregate claim amounts. to agar aapko koi puche aur kya chahiye, aapko chahiye volumes, hai na, pij PIG, ठीक है। आपको टोटल क्लेम नंबर बोल दिया गया है, आपको क्या चाहिए, वॉल्यूम ऑफ क्लेम्स, है ना, व्हाट इज द अमाउंट ऑफ क्लेम्स, राइट, यस और नो बताओ, क्लियर है? चलो, सो दैट्स देन, अब नाउ लेट्स लुक एट द लास्ट पार्ट। पार्ट फोर में ट्रैवल कंपनी इज launched a membership program last year providing full refund on cancellation. So, agar cancellation karoge, hum full refund denge. Number of cancellations believed to follow binomial distribution with parameters n
एन पी पॉइंट टू टू एन वन पी आपको दे दिए गए हैं. नंबर ऑफ कैंसिलेशन क्या फॉलो करते हैं? नंबर ऑफ कैंसिलेशन इन द लास्ट ईयर ऑन 150 मेंबरशिप्स आर एज फॉलोस. कैरी आउट अ गुडनेस ऑफ फिट टेस्ट फॉर द बाइनोमियल मॉडल स्पेसिफाइड फॉर द नंबर ऑफ कैंसिलेशन ऑन ईच मेंबरशिप. देखो सिंपल है, बाइनोमियल एन कॉमा पी दे दिया गया आपको, गुडनेस ऑफ फिट टेस्ट करना है. आपको एक्स एन एफ दोनों दे दिए गए हैं. अब अपने को ये भी पता है कि अगर आर में ये डायरेक्ट करना हो तो कैसे कर सकते हैं, है ना, और अपने लाइक थ्योरी में तो कर ही सकते हैं, है ना. आर में कौन सा फंक्शन होता है जिसमें आप अपने ऑब्जर्व्ड और एक्सपेक्टेड देते हैं तो अपना काम हो जाता है? बताओ, एक फंक्शन है जिसमें अपने ऑब्जर्व फ्रीक्वेंसीज या ऑब्जर्व प्रोबेबिलिटीज और एक्सपेक्टेड प्रोबेबिलिटीज दे देते हैं तो अपना सारा काम हो जाता है, बताइए. Tell me guys. चलो ठीक है, कोई नहीं, एक एक करके करेंगे. पार्ट फोर पे आता है, सबसे पहले ऑब्जर्व्ड फ्रीक्वेंसीज लिख लेते हैं. ऑब्जर्व्ड फ्रीक्वेंसीज, ठीक है. ऑब्जर्व्ड फ्रीक्वेंसीज देखो क्या है, 61, 71, 15 और 3, 0, 1, 2, 3 के लिए, ठीक है. मैंने क्वेश्चन पेपर से बस वो कॉपी किया और अपने को कॉमा सेपरेट करना पड़ेगा, तो कॉमा कॉमा लगा देते हैं तो ये हो गए ऑब्जर्व फ्रीक्वेंसीज. और क्या चाहिए होते हैं? एक्सपेक्टेड प्रोबेबिलिटीज या फ्रीक्वेंसीज, दोनों में से कुछ भी चलेगा, ठीक है. अब अपने को एन एन पी पता है, अपने लिए क्या निकालना इजी होगा? एक्सपेक्टेड फ्रीक्वेंसीज. कौन से फंक्शन से निकालोगे एक्सपेक्टेड फ्रीक्वेंसीज बताओ? एक्सपेक्टेड प्रोबेबिलिटी, सॉरी, एक्सपेक्टेड प्रोबेबिलिटीज निकालना इजी होगा. कौन सा फंक्शन से निकालोगे? गिवन एक्स और दिस फॉलोज बाइनोमियल एन कॉमा पी, वेर एन इज से दिस, एन क्या है, एन एन हमें दे दिया गया है 3 एंड पी इज बीन गिवन व्हाट, 0.2. नाउ टेल मी कैसे निकालोगे, कौन सा फंक्शन यूज करेंगे? हर पॉइंट पे 0, 1, 2, 3 हर पॉइंट में अगर मुझे एक्सपेक्टेड प्रोबेबिलिटीज निकालनी है तो कैसे निकालोगे? टेल मी गाइस, दिस इज सिंपल राइट, प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन वाले चैप्टर में है, बस एक्सपेक्टेड प्रोबेबिलिटीज निकालनी है, बताओ. टी बाइनोम यूज करोगे ना, पीडीएफ निकालना है आपको, राइट. किस पॉइंट के लिए निकालना है? 0 से लेके 3 एन कॉमा पी, आ गया. क्या बात है इसमें, कोई दिक्कत इसमें? तो ये आपके क्या हो गए, एक्सपेक्टेड प्रॉब, है ना. अब फंक्शन क्या है याद करो, गुडनेस ऑफ फिट में काई स्क्वायर टेस्ट ही परफॉर्म होता था और वही नाम का फंक्शन है. द गुड थिंग इन आर इज दैट द नेम्स ऑफ द फंक्शन इटसेल्फ आर वेरी इंट्यूटिव, राइट. तो इफ यू रिमेंबर व्हाट इज द नेम ऑफ से द टेस्ट, गुडनेस ऑफ फिट टेस्ट है, उसका काई स्क्वायर डॉट टेस्ट, काई स्क्वायर टेस्ट होता है ना. काई स्क्वायर आर माइनस वन सी माइनस वन निकालते हो कंटिजेंसी टेबल में, और इसमें एन माइनस वन एन माइनस टू डिपेंडिंग ऑन वेदर हाउ मेनी पैरामीटर्स यू हैव एस्टिमेटेड. यहाँ पे हमने कोई पैरामीटर्स एस्टिमेट किए हैं कि नहीं किए हैं, बताओ. यहाँ पे हैव यू एस्टिमेटेड एनी पैरामीटर्स? नहीं किए हैं. कहाँ किए हैं उन्होंने? हमने दे दिया कि एन थ्री है, पी पॉइंट टू है. अगर हम पी निकालते हैं यहाँ पे पी हैट यूज करके तो अपने बोलते कि वी हैव एस्टिमेटेड एनी पैरामीटर, है ना. हाँ कि ना बताओ, क्लियर है? Yes, चलो अब काई स्क्वायर डॉट टेस्ट करोगे, सबसे पहले क्या आएगा? ऑब्जर्व फ्रीक्वेंसीज. तो पहला आया अपना ऑब्सेक, दूसरा क्या होगा यहाँ पे, एक आर्गुमेंट है पी करके, है ना, जिसमें अपने एक्सपेक्टेड प्रोबेबिलिटीज देते हैं. और कुछ आएगा यहाँ पे बताओ? और कुछ नहीं आएगा ना, और सब तो अपने डिफॉल्ट ही यूज करते हैं. रीस्केल डॉट पी कब यूज करते हैं? अगर यहाँ पे एक्सपेक्टेड रेशियोज या एक्सपेक्टेड लाइक फ्रीक्वेंसीज होते तब यूज करते हैं, बट यहाँ पे हमने डायरेक्ट प्रोबेबिलिटीज दी है तो अपने डायरेक्ट बस ये करेंगे. क्या दिक्कत आ रहा है यहाँ पे? काई स्क्वायर अप्रोक्सीमेशन माइट बी इनकरेक्ट. हाँ भाई, क्या हमारे एक्सपेक्टेड प्रोबेबिलिटीज का सम क्या था? देखो, अगर सम ऑफ एक्सपेक्टेड प्रोबेबिलिटीज वन नहीं है तो दिक्कत हो सकती है. दिक्कत तो नहीं होनी चाहिए थी, ये वन ही है, तो क्या दिक्कत हो रहा है इसको? 0, 1, 2, 3. ठीक है, क्या दिक्कत है? 61, 75, 40, 1, 2, 3 एक्सपेक्टेड प्रोबेबिलिटीज में भी चार ही हैं. व्हाट इज द एरर दैट वी आर गेटिंग यहाँ पे? व्हाई आर वी गेटिंग दिस? लेट मी हैव अ लुक गाइस, एक मिनट दो. देखो एक चीज तो यहाँ पे क्लियर है कि अपना एक बात बताओ यहाँ पे, व्हाट विल बी, एक चीज हमने यहाँ पे गलती की है, बताओ क्या गलती की है?
क्यों यहाँ पे ये एरर दे रहा होगा, क्यों यहाँ पे ये वार्निंग दे रहा होगा, ये बता सकता है? बहुत ही सिंपल चीज है बट हमने मिस कर दी यहाँ पे। टेल मी, एक देखो याद है, एक चेक करते हैं कि ऑल फ्रीक्वेंसीज शुड बी ग्रेटर देन 5, याद है? ग्रेटर देन इक्वल टू 5, बताओ, यस सर, है ना? तो यहाँ पे देखो एक फ्रीक्वेंसी 3 है, तो क्या करते हैं ऐसे केस में, बताओ? तो कंबाइन कर देते हैं उसके पहले 15 वाले। और 3 को कंबाइन कर देंगे, तो क्या करूंगा मैं, ऑब्स्ट्रेक्ट में दो होंगे, पहले दो एलिमेंट ऐसे के ऐसे, साथ में जो तीसरा एलिमेंट होगा वो इनिशियल के थर्ड और फोर्थ को ऐड कर देंगे, है ना? यस और नो बताओ। तो ऐसे मैं वेक्टर में ऐसे बना सकता हूँ, राइट? तो थर्ड और फोर हो गए ऐड, कूल। तो ये आ गया अपना OBS फ्रैक 2, राइट? 61, 71, 18, ये किया है। तो प्रोबेबिलिटीज के साथ भी सेम काम करना है, ठीक है? जो एग्जैक्ट जो ऊपर किया एग्जैक्टली वही चीज नीचे करनी है, ओके? तो सी ऑफ एक्सपेक्टेड प्रॉब्स ऑफ 1:2, कॉमा एक्सपेक्टेड प्रॉब्स ऑफ 3+4। यानी किसी ने हैंड रेज किया, गया क्वेश्चन पूछा, बताओ। सर, सिंस वी हैव कंबाइंड द लास्ट टू, सो विल आर डिग्रीज ऑफ फ्रीडम विल नॉट बी रिड्यूस्ड बाय वन? डिग्रीज ऑफ फ्रीडम चेंज होंगे, बट देखो ऑटोमेटिकली इसने समझ गया कि डिग्रीज ऑफ फ्रीडम चेंज होगी, क्यों? क्योंकि अब हमने जो वेक्टर दिए उसका लेंथ ऑटोमेटिकली कम हो गया ना, यस सर, अच्छा वो इसीलिए। हाँ, तो वो ऑटोमेटिकली देखो पहले 3 पे परफॉर्म हो रहा था, अब 2 पे परफॉर्म हो रहा है, ओके सर, ठीक है? तो देखो अब पी वैल्यू क्या आई है अपनी, 3.4%, विच इज लेस देन 5%, हेंस सफिशिएंट एविडेंस टू रिजेक्ट द नल हाइपोथेसिस, हेंस व्हाट डू यू कंक्लूड? फॉलो करता है कि नहीं करता है, बताओ? इसमें नो रिजेक्शन में सर, क्या होता था? इट डज नॉट फॉलो, ठीक है? वी रिजेक्ट द, यहाँ पे नल हाइपोथेसिस होता था, इट फॉलोज, ऑल्टरनेट होता था, इट डज नॉट फॉलो। तो यहाँ बिकॉज वी हैव सफिशियंट एविडेंस सो कैंसिलेशन डू नॉट फॉलो अ बायनॉमियल 3.02 डिस्ट्रीब्यूशन। टेल मी, क्लियर टू एवरीवन? एनी क्वेश्चंस? कोई भी दिक्कत है तो बताओ। एनी डाउट्स, एनी क्वेश्चंस? ऑल गुड? चलो, इफ देयर आर नो एरर्स, नो क्वेश्चंस, एवरीथिंग फाइन, देन वी क्लोज द क्लास फॉर टुडे। देखो व्हाट आई वांट इज, वी हैव अ फ्यू क्लासेस ड्यूरिंग द वीकडेज एज वेल। आई एम नॉट श्योर व्हाट डेज डू वी वांट टू डू हैव देम राइट नाउ। आप लोग मुझे उसके बारे में बताओगे। आई डोंट नो हाउ मेनी मोर पीपल विल बी अटेंडिंग दीज क्लासेस, सो अभी मैं आप लोग इन इनपुट्स के बेसिस पे डिसाइड करूंगा, ठीक है? सो विल डिस्कस दैट मे बी अ मिनट और टू। यस अंशुमन, टेल मी। सर आई हैव अ डाउट इन वन एक्सरसाइज ऑफ सी ऑफ अभी देख लेते हैं, आर। अभी देख लेते हैं, यस कोई नहीं। अब उसके पहले बस आप लोग मुझे टाइमिंग बता दो, व्हाट टाइमिंग वर्क्स फॉर यू? नॉट मोर देन 1 आवर, आई डोंट वांट टू जेपर्डाइज योर लाइक सेल्फ स्टडी। आप लोग मुझे बताओ, एक एक से 1.25 घंटे ऑन अ लाइक वीक में, सैटरडे संडे अलग रहेगा अपना, बट मंडे टू फ्राइडे के लिए आप लोग के लिए क्या टाइम सूटेबल रहेगा? ये टाइम ठीक है, 9 o'clock, यस सर, 8:39। 8:39, कूल। देन आई विल ट्राई टू शेड्यूल मोर क्लासेस एट अराउंड द सेम टाइम, ठीक है? जस्ट कीप अ लुकआउट ऑन द फोरम, जहाँ तक है सुबह 11 बजे तक शेड्यूल हो जाना चाहिए, अगर रात को कुछ रात हो, ठीक है? कूल। चलो लेट्स हैव अ लुक एट एक्सरसाइजेस। टेल मी अंशुमन, कौन से में दिक्कत है? सर 8.3 8.3, पॉइंट एस्टिमेशन। 8.3 तो मेरे में है ही नहीं, मैं आई थिंक आई हैव अ ओल्डर वर्जन ऑफ द बुकलेट, दैट्स व्हाई। गिव मी अ मोमेंट, ठीक है? आई थिंक आई हैव अ ओल्डर वर्जन, इसलिए मेरे वाले में है ही नहीं वो, जस्ट गिव मी अ मोमेंट। हो गया। उसमें क्या आप मुझे बताओ, मैं ऐसे ही बता दूंगा बिना देखे। हाँ, सर आई कैन शेयर द स्क्रीन। स्क्रीन शेयर कर दो, एक यस सेकंड सर, को, टू लेट मी स्टॉप द रिकॉर्डिंग। मिनट्स।